हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बर्डकेयर चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वसीम। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि आज मैं क्या करने लगा हूं, इसके बारे में बात करेंगे। आज हम जी अपने बर्ड्स के जो सीड मिक्स का बर्तन हैं और पानी के पॉट हैं उनको वॉश करना है। और ये देखें, मेरे पास दो मटकियाँ भी सामने रखी हुई हैं और मटकियाँ काफ़ी गंदी हो चुकी हैं, काफ़ी पोप्स वगैरह इस पर लगी हुई हैं। इनको भी वॉश करना है। ब्रीडिंग सीज़न से पहले अपने बर्तन जो बर्ड्स के पॉट हैं, सीड मिक्स और पानी के बर्तन हैं, उन्हें मैं किस तरह वॉश करता हूँ। और जो ऑलरेडी मेरे यूज़ में नहीं थे उनको मैंने ऑलरेडी वॉश कर चुका हूँ, उनको मैं किस से वॉश करूँगा दोबारा से और फिर अपने बर्ड्स को सर्व करूँगा, इस बारे में हम बात करेंगे। ये मेरे सामने जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, ये पिंकी है। पिंकी मैंने ऑलरेडी एक बर्तन में एक पॉट में मिक्स कर चुका हूँ। इसको मैं पानी में मिक्स कर दूँगा और इससे पानी का कलर ये देखें वॉलेट कलर का हो गया पानी। अब इससे मैं अपने जो भी मेरे सीड बर्तन हैं, सीड मिक्स के या पानी वाले, सबको इसमें मैं डिप कर दूँगा। और तकरीबन इन बर्तनों को मैं 10 मिनट तक इसमें डिप रखूँगा, यानी इसमें ये 10 मिनट पड़े रहेंगे। और 10 मिनट के बाद मैं इनको यहाँ से निकालूँगा और निकालने के बाद अपने बर्ड्स को हल्का सा ड्राई करके सर्व कर दूँगा। पानी और सीड के बर्तन जो होंगे उसको ड्राई करने के बाद इसमें अपने बर्ड्स को मैं सीड मिक्स दे करके ऑफ़र कर दूँगा। ये जो पिंकी है वो बेहतरीन एंटीसेप्टिक है। और मटकियों का जो आपको, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि मटकियों के हालात देखें, अंदर भी काफ़ी पूप पड़ी हुई हैं और ऊपर मटकी का जो ढक्कन है वो भी काफ़ी गंदा हुआ है। इसको कैसे वॉश करना है इसके बारे में बताता हूँ मैं अभी। ये देखें, ये है जी तार जिससे बर्तन धोते हैं ख़वातीन घर में। और इसके अलावा ये एक स्कॉच ब्राइट है जिससे साथ फ़ोम लगा होता है, फ़ोम की ज़रूरत नहीं है। और ये एक रफ सा कपड़ा सा है जो जिससे कपड़े बर्तन धोती हैं ख़वातीन। और ये जाली है जिससे भी बर्तन धोती हैं। अभी हम आपको 10 मिनट के बाद, जब ये बर्तन इसमें डिप रहने के बाद निकालेंगे, फिर आपको बताते हैं। जी प्यारे भाइयों, देखिए अब 10 मिनट हो चुके हैं और 10 मिनट होने के बाद हम अपने बर्ड्स के जो बर्तन हैं सीड मिक्स के, और ये मैंने ऑलरेडी पहले वॉश कर चुका था, इनको इसमें से निकाल देंगे। निकालने के बाद साइड पे रख देंगे और उसके बाद अब हम इसको इसमें मटकियाँ कैसे वॉश करनी हैं उसके बारे में बताते हैं आपको, क्योंकि ये बेहतरीन एंटीसेप्टिक हैं। मैं जिस तरह मटकियाँ का दोबारा यूज़ करता हूँ, एक लॉन्ग ब्रेक के बाद मटकियाँ जिस तरह मैं यूज़ करता हूँ वो मैं भी बताता हूँ आपको कि मटकियों को मैं कैसे साफ़ करता हूँ। ये देखिए मटकी है और ये ऊपर ढक्कन लगा हुआ है, इसको मैं इसके अंदर पूरी मटकी को डिप कर दूँगा। और डिप करने के बाद एक मटकी को ऑलरेडी थोड़ी देर इसके अंदर पड़ा रहने दूँगा। और पड़ा रहने के बाद ये तकरीबन 2-4 मिनट यहाँ पे डिप रहने के बाद इसकी जो ऊपर और अंदर पूप्स जमी हुई हैं वो नरम हो जाएंगी। और नरम होने के बाद उसको तारों से मैं वॉश कर दूँगा, साफ़ कर दूँगा और उसके बाद इसको ड्राई करके अपनी बर्ड्स को ऑफ़र कर दूँगा। बेहतरीन एंटीसेप्टिक है और इसका बड़ा फ़ायदा है। और जहाँ तक ताल्लुक़ है बर्तन का, ये मैं आफ्टर 15 डेज़ रूटीन में ऐसा करते रहता हूँ। अपने बर्ड्स के बर्तनों को पिंकी से वॉश करके अपने बर्ड्स को ऑफ़र करते रहता हूँ। और मटकियाँ जो हैं, मटकियाँ क्योंकि एक लॉन्ग टर्म सीज़न के बाद आपने रेस्ट के बाद अपने बर्ड्स को ऑफ़र करनी है। मटकियों को आपने लाजमी पिंकी के पानी से वॉश करना है। अगर पिंकी अवेलेबल नहीं है तो आप इसको डेटॉल और फटकड़ी के पानी से भी वॉश कर सकते हैं। और जब थोड़ी देर पिंकी में या पानी में आपकी मटकी भीगी रहेगी तो उसकी जो मटकी पे पूप्स वगैरह लगी हुई हैं वो नरम हो जाती हैं। अभी आपको दिखाते हैं कि हम कैसे साफ़ करते हैं। ये देखें, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये जो जाली है बर्तन धोने वाली, इसको हम मटकी पे रगड़ रहे हैं। थोड़ा ज़ोर लगेगा लेकिन ये बिल्कुल मटकी नई जैसी हो जाएगी। मटकी ऑलरेडी गीली हो चुकी है और इस पर जो पूफ जमी हुई थी वो नरम हो चुकी हैं। और इसको ज़रा ज़ोर लगाने के बाद आप इसको रगड़ेंगे तो मटकी बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी।
मैं अपने बर्ड्स को जब भी मटकियाँ दोबारा साफ करता हूँ और नए सीज़न में स्टार्ट होने से पहले अपनी बर्ड्स की मटकियों को मैं तो इस तरह वॉश करता हूँ, जो मुझे बड़ा इसके बाद बड़ी अच्छी ब्रीड मिलती है। और उम्मीद करता हूँ कि आप भाइयों से भी रिक्वेस्ट है। ये देखें ये पानी किस तरह गंदा निकल रहा है। मटकी देखिए अंदर से भी बिल्कुल साफ़ हो चुकी है। अभी थोड़ी सी गंदी है, इसको और थोड़ा एक बार पानी से वॉश करते हैं और फिर इसको अच्छी तरह से अंदर से एक दफ़ा से साफ़ करेंगे। देखिए मटकी अंदर से बिल्कुल साफ़ हो चुकी है। अब ये प्रॉपर मटकी साफ़ हो चुकी है, बाहर से भी कोई पूप नहीं लगी हुई इसके ऊपर। अब इसके बाद हम दूसरी मटकी आपको दिखाते हैं। इसकी कंडीशन उस मटकी से ज़्यादा गंदी हुई है। ये देखें कितनी पूप लगी हुई हैं। ये मटकी भी जब इसमें डिप रहेगी और इसको जब वॉश करेंगे तो ये भी साफ़ सुथरी हो जाएगी। जी प्यारे भाइयों, जैसा कि आप देख रहे हैं मटकी वॉश करके मटकी का ढकना है। अब इसको वॉश करेंगे हम और साथ आपको दिखाएंगे कि मटकी का ढकना इस तार की वजह से कितना अच्छा साफ़ होता है। थोड़ा ज़ोर ज़रूर लगता है, लेकिन इससे सारी मटकी के जो पूप्स हैं मटकी के ढकने के ऊपर पड़ी होती हैं वो सारी साफ़ हो जाती हैं। ढकना ऐसे हो जाएगा जैसे अभी आप नया मार्केट से लेके आए हैं। और पिंकी का पानी जो ऑलरेडी इसमें डिप किया हुआ था मैंने, उससे होता क्या है कि ये बेहतरीन तरीके से एंटीसेप्टिक हो गई है। जरासीम कुछ हो गई है इसमें, जरासीम का एक नामो निशान नहीं रहा। अब देखें ढकना अब कैसा साफ़ सुथरा हो गया है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है, कोई पूप रस पे नहीं लगी हुई। अब जो मटकी अभी डिप की थी हमने, उसको निकालते हैं और दिखाते हैं उसका क्या सिनेरियो है। उसको रगड़ेंगे फिर अब और फिर वॉश करेंगे और आपको दिखाते हैं। इस तरह मैंने सारी मटकियाँ जो पहले मेरे पास हैं वो मैंने वॉश कर दी थी। मैंने कल भी वीडियो बनाई थी, लेकिन किसी वजह से वीडियो सेव नहीं हो सकी, जिस वजह से मुझे आज दोबारा मेहनत करनी पड़ रही है। तो मैंने कहा चलो वीडियो तो बना ही रहे हैं, मटकियाँ साफ़ कर ही रहे हैं, तो दोबारा वीडियो बनाई जाए और आप लोगों से शेयर की जाए ताकि मेरे साथ साथ आप लोगों का भी फ़ायदा हो। जैसा कि आप देख रहे हैं कि पूप काफ़ी सख्त हैं, इस पर काफ़ी ज़ोर लग रहा है इसको रगड़ने के लिए। ये सारा कमाल तारों का है। थोड़ी देर डिप को रखें इस पानी के अंदर तो मटकी में जो पूप लगी हुई हैं, जो ऑलरेडी 2-3 माह से पहले की लगी हुई हैं, वो बिल्कुल नरम हो जाएंगी। और आप उसको जब तारों से वॉश करेंगे तो वो पूप सारी उतर जाएंगी। देखें मटकी साफ़ हो गई है। अब अंदर थोड़ा सा अभी अंदर इसके गंदगी है, उसको वॉश करते हैं अभी। मैं तो मटकियाँ इस तरह ही वॉश करके लगाता हूँ और पिंकी से मुझे इसका बड़ा फ़ायदा होता है। अगर पिंकी ना मिले, डिटोल और फटकड़ी के पानी से भी आप ये वॉश कर सकती हैं। हाँ जी, अगर पिंकी ना मिले तो आप डेटॉल और फटकड़ी के पानी से इन्हें वॉश कर सकते हैं, वो भी बेहतरीन होती है। जरासीम कुछ है वो भी, और बड़ा इजीली वो तो अवेलेबल है। मैं लेकिन पिंकी इस्तेमाल करता हूँ पंसार की दुकान से। आपको थोड़ी मेहनत करेंगे तो आपको भी मिल जाएगी। पिंकी को आप प्रोटीन में भी आफ्टर 15 डेज़ अपने बर्ड्स को भी दे सकते हैं। इसके बारे में मेरे चैनल पे वीडियो ऑलरेडी बनी पड़ी है, आप देखें। मटकी ये भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी साफ़ सुथरी हो गई है। आपने पहले देखी थी मटकी का हाल, आप मटकी देखें बिल्कुल साफ़ सुथरी हो चुकी है। थोड़ी मेहनत ज़रूर होती है, लेकिन एक लॉन्ग टर्म के बाद आप अपने बर्ड से ब्रीड ले रहे हैं तो किसी किस्म की कोताही मैं तो अपने बर्ड के साथ नहीं करता, ताकि मुझे जो सब्र के साथ मैंने इतना रेस्ट दिया हुआ है, उनकी केयर की हुई है, गर्मी में उनकी प्रॉपर तैयारी की हुई है ब्रीडिंग के लिए, और किसी मेरी वजह से कोई मेरी किसी नालायकी की वजह से मेरे पास ब्रीड सही ना आए, मैं तो किसी किस्म का रिस्क नहीं लेता। देखें मटकी अंदर से भी साफ़ हो चुकी है और बाहर से भी साफ़ हो चुकी है। होप सो आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अस्सलाम वालेकुम।